जब भी मौसम परिवर्तन होता है तो उसका प्रभाव पड़ता है हमारी बॉडी के ऊपर और सबसे पहले होता है सर्दी खांसी यानी कि कफ एंड कोल्ड। कफ एंड कोल्ड के लिए मेडिसिन लेना बहुत से लोग अवॉइड करते हैं और सच है कि जब कफ एंड कोल्ड के लिए आप मेडिसिन लेते हैं तो बॉडी के बहुत सारे सिस्टम भी बिगड़ जाते हैं। इसके लिए आपके पास एक है रेमेडी, आपको लेना है न्यूमरोकोड का सहारा। आप अपने लेफ्ट हैंड की रिस्ट पर लिखिए एक न्यूमरोकोड, जैसे मैंने लिखा है। न्यूमरोकोड है 51899112। मैं रिपीट करता हूँ और स्क्रीन पर भी आपको ये न्यूमरोकोड दिख जाएगा। न्यूमरोकोड है 51899112। इसे आप लिखिए और कफ एंड कोल्ड से बहुत जल्दी राहत पाइए।